और संस्कृत में आज हम भव्या भागीरथी पाठ को पढ़ेंगे और उसके अर्थ को समझेंगे। हिमाद्रे संभूता विहरसि तदंके हिममये ततो भूमि म्याता विचरसि सुहासा समतले पुनासि त्वं लोकान् प्रवहसि समुद्रं प्रति सदा अहो दिव्य गंगे भवतु सुखदम नस्तव जलम। भागीरथी यानी गंगा। तो हे गंगा, हिमाद्रे संभूता, तुम हिमालय से उत्पन्न हुई हो। तदंके हिममय, तद यानी उसकी, अंक यानी गोद में, हिममय यानी बर्फीली। तो फिर हिमालय की बर्फीली गोद में विहरसी यानी विहार करती हो। तो हे गंगा, तुम हिमालय से उत्पन्न हुई हो, फिर हिमालय की बर्फीली गोद में विहार करती हो। ततो भूमि में आता, इसके पश्चात या तत्पश्चात, भूमि में आता यानी भूमि पर पहुंचकर, सुहासा यानी मुस्कुराती हुई, समतल भूमि पर, समतल यानी समतल भूमि पर, विचरसी यानी विचरण करती हो। हे गंगा, तुम हिमालय से उत्पन्न हुई हो, फिर हिमालय की बर्फीली गोद में विहार करती हो, तत्पश्चात भूमि पर पहुंचकर मुस्कुराती हुई समतल भूमि पर विचरण करती हो। पुनसी त्वं लोकान, त्वं यानी तुम, लोकान यानी संसार को, पुनसी यानी पवित्र करती हो। प्रवहसि समुद्रम प्रति सदा, और सदा यानी हमेशा, समुद्रम यानी समुद्र के प्रति यानी और, प्रवहसि यानी बहती हो। तुम सदैव समुद्र की ओर बहती हो, तुम संसार को पवित्र करती हो, सदैव सागर की ओर बहती हो या समुद्र की ओर बहती हो। अहो दिव्य गंगे भवतु सुखदम नस्तव जलम, हे दिव्य गंगा, तुम्हारा जल हमारे लिए सुखदाई है। अहो दिव्य गंगे यानी अहो दिव्य गंगे, नस्तव जलम यानी तुम्हारा जल हमारे लिए, सुखदम यानी सुखदाई, भवतु यानी होवे। तो हिंदी देख लीजिए। हे गंगा, तुम हिमालय से उत्पन्न हुई हो, हिमालय की बर्फीली गोद में विहार करती हो, तत्पश्चात भूमि पर पहुंचकर मुस्कुराती हुई समतल भूमि पर विचरण करती हो। तुम संसार को पवित्र करती हो, सदैव सागर की ओर बहती हो। हे दिव्य गंगे, तुम्हारा जल हमारे लिए सुखदाई होवे। अगला देखिए। ना जाने किम पुण्यम फलित मधुना नो भगवती, प्रिय देशो जाता तव जल कणैर नष्ट कलुषा, हरिद्वार काशी तव तट महत्वम कथयता, प्रयागस्तीर्थानाम पति रतुलनीय नियस्तव तटे। यानी ना जाने किम पुण्य फलिता, ना जाने हमारे कौन से पुण्य फलों का उदय है। हे नो भगवती यानी हे भगवती, ना जाने हमारे कौन से पुण्य फलों का उदय है। प्रिय देशो जाता तव जल कणैर नष्ट कलुषा, कि इस प्रिय देश में, प्रिय देश जाता है ना, इस प्रिय देश में तुम्हारे इस प्रिय देश में उत्पन्न होने पर, क्या है, इस प्रिय देश जाता है ना, इस प्रिय देश में जाता यानी उत्पन्न होने पर, तब जल कणैर नष्ट कलुषा, तुम्हारे पानी की बूंदों से हमारे पाप नष्ट हो गए। कण यानी बूंदों से। तो इस प्रिय देश में उत्पन्न होने से तुम्हारे पानी की बूंदों से हमारे पाप नष्ट हो गए हैं। हरिद्वार काशी तव तट महत्वम कथयता, हरिद्वार और काशी तीर्थों का राजा प्रयाग भी तुम्हारे तट पर, हरिद्वार काशी तुम्हारे तट के महत्व का वर्णन करते हैं।
हरिद्वार काशी तव तट महत्वम कथ्यता। तो हरिद्वार और काशी भी तुम्हारे तट के महत्व का वर्णन करते हैं। प्रयागस तीर्थानाम पतिर तुलनीयस तव तटे। प्रयागस तीर्थानाम यानी तीर्थों का राजा प्रयाग भी, तीर्थों का राजा प्रयाग भी क्या है, तुम्हारे तट के महत्व को या तुम्हारे तट पर स्थित है। तीर्थों का राजा प्रयाग भी तुम्हारे तट पर स्थित है। हिंदी देख लीजिए इसकी। हे भगवती, हमारे ना जाने कौन से पुण्य फलों का उदय है, तुम्हारा उदय हो गया है। इस प्रिय देश में उत्पन्न होने पर तुम्हारे जल की बूंदों से हमारे पाप नष्ट हो गए हैं। हरिद्वार काशी तुम्हारे तट के महत्व का वर्णन करते हैं। तीर्थों का राजा प्रयाग भी तुम्हारे तट पर स्थित है। अगला देखिए। जनानाम धात्री त्वं सुमधुर फलान्नानि ददति, विशालानां सिंचति मधुमय जलैर भारत भुवम। अये शुभ्र गंगे विलसित तरंगे त्रिपथगे, तवोत्संगे धन्या शिशवा इव खेलंती मनुजा। तो हे गंगे, तुम्हारे मनुष्यों की माँ, तुम्हारे हे दिव्य गंगे, तुम मनुष्यों की माता। जनानाम धात्री यानी तुम मनुष्यों की माता हो। और सुमधुर फलानि ददति, और बहुत मीठे फल और अन्न देती हो। तो हे गंगे, तुम मनुष्यों की माता हो, बहुत मीठे फल और अन्न, फलान्नानि ददति, बहुत मीठे, सुमधुर यानी बहुत, तुम बहुत मीठे फल और अन्न देती हो। ठीक है, यहाँ तुम दोनों में लगा लेंगे। कैसे लगा लेंगे? तो हे गंगे, तुम यानी तुम, मनुष्यों की, जनानाम यानी मनुष्यों की, धात्री, धात्री यानी माता हो, फलान्नानि ददति, और तुम बहुत मीठे फल और अन्न देती हो। ठीक है। विशालानाम सिंचति मधुमय जलैर भारत भुवम, तुम्हारे विशाल भारत भूमि का, विशाल भारत भूमि को, विशाल भारत भुवम यानी विशाल भारत भूमि को तुम अपने मधुमय यानी मीठे जल से, तुम अपने मीठे जल से, सिंचती यानी सींचती हो। तो विशाल भारत भूमि को तुम अपने मीठे जल से सींचती हो, तुम अपने मीठे जल से विशाल भारत भूमि को सींचती हो। अय शुभ्र गंगे विलसित तरंगे त्रिपथगे। अय शुभ्र गंगे यानी हे गंगे, हे गंगे, हे सुंदर गंगे। अय शुभ्र गंगे यानी हे सुंदर गंगे, विलसित तरंगे यानी शोभा युक्त लहरों वाली गंगे, विलसित तरंगे यानी शोभा युक्त लहरों वाली गंगे। त्रिपथगी, त्रिपथगी यानी तीनों मार्गों से बहने वाली गंगे। तवोत्संगे, संगे, तवोत्संगे यानी तुम्हारी गोद में, उत्संगे यानी तुम्हारी गोद में। देखो पहले यहाँ लाएंगे, हे सुंदर, हे सुंदर गंगे, शोभायुक्त तरंगों वाली गंगे, तीन मार्गों से बहने वाली गंगे, धन्य मनुजा यानी वे मनुष्य धन्य हैं जो क्या है, शिशवा एव तवोत्संगे खेलंती यानी जो तुम्हारे किनारों पर बच्चों की तरह खेलते हैं। तो यहाँ पर क्या लेंगे, वे मनुष्य धन, तीन मार्गों से बहने वाली गंगे, वे मनुष्य धन्य हैं जो तुम्हारे किनारों पर बच्चों की तरह खेलते हैं। क्या करते हैं? बच्चों की तरह खेलते। तवोत्संग यानी तुम्हारी गोद में, या गोद से मतलब तुम्हारे किनारे पर या तुम्हारी गोद में बच्चों की तरह खेलते हैं। हिंदी देख लीजिए। हे गंगे, तुम मनुष्यों की माता हो, बहुत मीठे फल और अन्न देने वाली हो। विशाल भारत, तुम विशाल भारत की भूमि को अपने मीठे जल से सींचती हो।
हे सुंदर गंगे, शोभायुक्त लहरों वाली गंगे, 3 मार्गों से बहने वाली गंगे, वे मनुष्य धन्य हैं जो तुम्हारे किनारों पर या तुम्हारी गोद में बच्चों की तरह खेलते हैं। अगला देखिए। पयस्ते कुल्याभिर्व्रजति बहुदूरम सुमधुरम। पयस्ते कुल्याभिर्व्रजति बहुदूरम सुमधुरम। ततः सिक्तं क्षेत्रं भवति हरितं चापि ललितम्। गभीरे ते नीरे तरणिषु सुखम यान्ति पथिका। वयं भूयो भूयो जगति तव कृत्यै रूपकृता। देखिए, हे गंगा माता, अब यहाँ पे हे गंगा माता, पयस्ते कुल्याभि, तुम्हारा जल, पयस्ते यानी तुम्हारा, पयस्ते यानी जल, तुम्हारा जल, कुल्याभिर ब्रजति बहुदूरम, तुम्हारा जल नहरों द्वारा, कुल्याभि ब्रजति यानी नहरों द्वारा बहुत दूर तक जाता है। बहुदूरम, कुल्याभि ब्रजति बहुदूरम, तुम्हारा जल, हे गंगे, तुम्हारा जल नहरों द्वारा बहुत दूर तक जाता है। और ततः सिक्तम क्षेत्रम, सुमधुरम यानी मीठा जल, यहाँ पे सुमधुरम यानी मीठा जल, तो यहाँ लेंगे पयस्ते यानी हे गंगे, तुम्हारा मीठा जल नहरों द्वारा बहुत दूर तक जाता है। और तथा सिक्तम क्षेत्रम, उससे सींचा गया क्षेत्र, सिक्तम यानी सींचा गया, क्षेत्रम यानी खेत, तो तथा यानी उससे सींचा गया क्षेत्र, खेत हरा भरा, हरितम चापि ललितम, ललितम यानी सुंदर और हरितम यानी हरा भरा हो जाता है, भवति यानी होता है, तो उससे सींचा गया खेत हरा भरा और सुंदर होता है। गभीरे ते नीरे यानी गभीरे यानी तुम्हारे, गभीरे यानी गहरे जल में, गभीरे ते नीरे यानी ते यानी तुम्हारे, गभीरे यानी गहरे जल में, तरणिषु सुखम यान्ति पथिका, तरणिषु यानी नावों द्वारा, नावों के द्वारा यात्री सुखपूर्वक जाते, पथिका यानी यात्री सुखपूर्वक, यान्ति यानी जाते हैं, तुम्हारे गहरे जल में यात्री नावों के द्वारा सुखपूर्वक जाते हैं। वयम भूयो भूयो जगति तब कृत्यै रूपकृता, हम सब, वयम यानी हम सब, तुम्हारे कार्यों से, कृत्यै रूपकृता यानी तुम्हारे कार्यों से, संसार में, जगत यानी संसार में बार बार कृतज्ञ हो जाते हैं। हम सब तुम्हारे कार्यों से, वयम यानी हम सब, तब यानी तुम्हारे, रूपकृता तुम्हारे द्वारा किए गए उपकारों से, उपकृता निकलेगा यहाँ, ठीक है, उपकारों से या तुम्हारे द्वारा किए गए कार्यों से संसार में, जगत यानी संसार में बार बार कृत्यै यानी कृतज्ञ हो जाते हैं। इसका पूरा सुन लीजिए। हे गंगा माता, तुम्हारा मीठा जल नहरों द्वारा बहुत दूर तक जाता है, इससे सींचा गया खेत हरा भरा एवं सुंदर हो जाता है। तुम्हारे गहरे जल में यात्री नावों के द्वारा सुखपूर्वक जाते हैं। हम सब तुम्हारे कार्यों से बार बार कृतज्ञ हो जाते हैं। अगला देखिए, लास्ट। अये पुण्य गंगे जगति जननम चेन मम पुनः भवेत्, क्रीडा भूमि पुनरपि शुभ भारतधरा, सदा सेवे नीरम सुरनदी तवेदम सुकरम, मेन्यास्यादियः तब तट विहारे विहारता। हे पवित्र गंगे, अय पुण्य गंगे यानी हे पवित्र गंगे, संसार में, चेन ममा यदि मेरा, ममा यानी मेरा, चा यानी और, हे पवित्र गंगे यदि संसार में, हे पवित्र गंगे यदि संसार में फिर से मेरा जन्म हो, मेरा फिर से जन्म हो, तो पुनः जननम यानी मेरा फिर से जन्म हो, जगत यानी संसार में। हे पवित्र गंगे, मम यानी मेरा, इस संसार में फिर से या पुनः जन्म हो। हे गंगे यदि संसार में मेरा फिर से जन्म हो, तो
भवेत क्रीड़ा भूमि पुनरपि शुभ भारत धारा। तो फिर यह सुंदर भारत भूमि ही, तो शुभा यानी सुंदर, तो शुभ, सुंदर या शुभ, तो यह सुंदर या सुंदर और शुभ भारत भूमि मम क्रीड़ा भूमि पुनरपि, मेरे खेलने की भूमि बने। तो हे पवित्र गंगे, यदि संसार में मेरा फिर से जन्म हो तो यह सुंदर भारत भूमि मेरे खेलने की भूमि बने। हे सुर नदी, सुर नदी यानी हे सुर नदी, मैं हमेशा सदा सेवे नीरम तवेदम सुखकरम। हे सुर नदी, मैं हमेशा सुखकरम यानी तुम्हारे, तब यानी तुम्हारे, इदम यानी इस, सुख देने वाले जल का सेवे यानी सेवन करूं। तो हे सुर नदी, सदा यानी मैं हमेशा, सदा यानी हमेशा, हे सुर नदी मैं हमेशा तुम्हारे, हमेशा तुम्हारे, तब यानी तुम्हारे, इस सुखकर्म या इदम यानी इस, सुखकर्म यानी सुख देने वाले जल का सेवी यानी सेवन करूं। हे सुर नदी, मैं हमेशा तुम्हारे सुख देने वाले जल का सेवन करूं। और न मेन्या स्यादिह तव तट विहारे विहरता, और इसकी तुम्हारे तट पर विहार करते हुए, तव तट विहारे विहरता यानी तुम्हारे तट पर विहार करते हुए, न मेन्या स्यादिह, मेरी कोई अन्य इच्छा ना हो। मेन्या यानी मेरी कोई अन्य इच्छा ना हो। तो इसकी हिंदी देख लीजिए। हे पवित्र गंगे, यदि संसार में मेरा फिर जन्म हो तो फिर यह सुंदर भारत भूमि मेरे खेलने की भूमि बने। हे सुर नदी, मैं हमेशा तुम्हारे सुख देने वाले जल का सेवन करूं, तुम्हारे तट पर विहार करते हुए मेरी कोई अन्य इच्छा ना हो।